और सो जाओ। फेल करवाएगी। खांसी अब, राहत कब? भाई एक ढक्कन मार ले। हाँ, कफ सिरप लूं और सो जाऊं। प्रेजेंटेशन के तेल लेने। खांसी अब, राहत कब? कफ सिरप? मुझे सोना नहीं है। ज्यादातर कफ सिरप आपको सुला सकते हैं, इसलिए लीजिए क्लिनिकली टेस्टेड डाबर हनी टस, जिसमें है मुलेठी, बनफशा, हनी और तुलसी की आयुर्वेदिक शक्ति, जो मिनटों में खांसी से दे राहत बिना सुलाए। तो खांसी जब, हनी टस तब।